आया मैं यहाँ पे क्या मैम यहाँ पे सामने एकदम सामने क्या मैम कुछ ही देर में आई थिंक हमारे साथ सावन जी भी जुड़ने वाले हैं. Actually, I really want to say thank you to all of you. It's really pleasure that you are like a family, not only DSEPA, but you are family to us. And especially I want to give thanks to Shyami because she's here since last 1 hour and I was like, oh God, what to do? I made her wait so much. But thank you, Shyami, for your patience. And I especially want to say thanks to Mr. Harsh Gupta that he thought of that I can join them in DSPEA. Since last 3 years, I have been a part of it and it's really a beautiful journey. Whatever we try, जैसा अच्छा होता है हम छोटा मोटा जैसे भी जुगाड़ करके काम कर लेते हैं अपना शो बना लेते हैं. मुझे लगता है कि दादा साहब को ये हमारी एक तरह से स्नेह है श्रद्धांजलि है प्यार है उनका बर्थडे मनाते हैं. इट जस्ट क्योंकि हम इस इंडस्ट्री में हैं इस फिल्म इंडस्ट्री से हैं और मुझे लगता है कि एक जो दुनिया उन्होंने शुरू की थी उस दुनिया का हम हिस्सा हैं और शायद हमारी जो रोजी रोटी है उसी एक हिस्से से चलती है. सो मेरा बहुत बहुत प्यार है इस संस्था के साथ एंड मुझे लगता है कि मैं हमेशा जुड़ के रहना चाहूँगी. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच पूनम. थैंक यू सो मच. की बात है वैसे मेरा विषय इतना नहीं है इससे जुड़ा हुआ लेकिन कहते हैं लेखकों के लिए हर विषय उनके लिए हमेशा नया और ताज़ा होता है और मैं समझती हूँ कि दादा साहब फाल्के हमारे प्रथमेश हैं फिल्म लाइन के प्रथमेश. जैसे हमारे धर्म में गणपति प्रथमेश है उसी तरह से दादा साहब फाल्के जो है फिल्म लाइन के प्रथमेश हैं और उनकी पूजा करना यानी उनको भावांजलि देना हमारे लिए बहुत ही मुझे बड़ा अच्छा लगा ये विचार सभी बच्चों का. तो मैंने कहा यह काम बहुत अच्छा करना चाहिए. इन्होंने निस्वार्थ निष्कपट इन्होंने इस लाइन को शुरू किया इतना संघर्ष किया चलचित्र की दुनिया लाए ये चमकता हुआ संसार जिन्होंने दिया जिनकी झिलमिलाहट से आज पूरी फिल्मी दुनिया पूरे विश्व में अपना आकाश फैलाए हुए हैं ऐसे महापुरुष को मैं बहुत ही प्रणाम करती हूँ और आप सभी बच्चों को बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ. थैंक यू. थैंक यू सो मच मैम. थैंक यू. And now, ladies and gentlemen, I'm going to request our gorgeous actress here, Sayan, to say a few words. Good evening, everyone. So I was just talking with Sir here. It's an honor for me to be even associated with the Dadasaheb Phalke Awards because I am from Nasik and I don't know if too many people here know that Dadasaheb Phalke was originally from Nasik. So it's a matter of great, great prestige for me because it's representing my hometown. Like we all know, he is the father of Indian cinema.
So it's a very, very proud moment. Thank you so much for having me here. Thank you so much, sir. I'm looking forward to the evening. Thank you so much. Yes, sir. We'd love to hear something from you. First of all, I would like to thank Harsh Gupta and Poonam and all the colleagues for this calling me and and my family also and giving some time on stage. Today is a 21st is a day when Raja Harishchand the premiere took place. 21 तारीख को राजा हरिश्चंद्र की प्रीमियर होगा ओलंपिया थिएटर मुंबई में तो मेरे ख्याल से हर्ष गुप्ता ने ये देख लिया और 21 को ये फंक्शन रख दिया एंड वन मोर हॉलमार्क ऑफ दिस ईयर 2017 इज दैट 1917 में इंडिया की फर्स्ट ब्लॉकबस्टर फिल्म ऑफ इंडिया लंका दहन बाय दादासाहेब फाल्के उसका 100 ईयर्स अभी हो गया है 2017 Lankadhan is the first blockbuster film of India because at that time the collection in Nas Theater in Mumbai was over 30,000 in 1 week. In Chennai, the coins were so much because that day notes were not there. And Dadasaheb has to force to use the bullock carts, 3 to 4 bullock carts from Chennai to Nasik. So it turned out ekdam hit picture tha and apna history mein. It is the first hit of the, and that commercial hit, you can note, that is, that because this is 2017, is very important. And that is also double role ka bhi 100 years hai. In Lankadhan, it was produced with very limited finance and resources. Because that time the war time, and Dadasaheb was struggling. To save the expenses, Dadasaheb gave the one Ram and Sita role to one male artist Salunke. उसको ही रोल दे दे दिया और दिस इज द फर्स्ट डबल रोल इन द हिस्ट्री ऑफ इंडियन सिनेमा उसका भी अब 100 साल हो गया है दीज आर टू लैंडमार्क्स वी हैव टू रिमेंबर एंड आई विश ऑल द बेस्ट एंड वन मोर थिंग आई वांट टू अनाउंस दैट ऑन सॉरी लाइक मी आई जस्ट ऑन 21st आई एम गोइंग टू स्टार्ट ए फर्स्ट वेबसाइट इन द वर्ल्ड ऑन दादासाहेब फाल्के And it will be launched in evening and I will be giving you YouTube this thing because I talk on Dadasaheb Phalke in English for 20 minutes, highlights and then I will be taking poll on FB page whether he deserves the Bharat Ratna. I request, I will be sending and you share maximum, he should get Bharat Ratna next year. That's what I think. Thank you very much and thanks a lot. I will say कि उसने पहले ही अपने गहने अपने बेच के वो जो ये फाइनल सपोर्ट था वो भी उसने ही किया है वो तो रात भर एडिट करती थी 2 बजे 3:30 बजे तक आणि गोरेगाव ईस्टला जी चित्रनगरी म्हणून आम्ही सम्मानित केलेला दादासाहेब फाळके चित्रनगरी जी आहे त्याचं प्रतिनिधित्व मी करतो आहे भारतीय चित्रपटसृष्टीचे चित्रमहर्षी दादासाहेब फाळके हे महाराष्ट्राला नव्हे तर संपूर्ण जगाला परिचित आहेत राजा हरिश्चंद्र हा जो पहिला मुखचित्रपट झाला त्याने भारतीय चित्रपटाची मुहूर्तमेढ रोवली आणि त्यानंतर प्रवास सुरू झाला तो आज आपण जसा एखादा कल्पवृक्ष फोफावतो तशा प्रकारे चित्रपटसृष्टी ही इंडस्ट्री झाली सर्व तंत्रज्ञ सर्व लोक हे जर बघितलं तर हा आवाका हा जगभर पसरलेला आहे आणि मराठी चित्रपटाला हिंदी चित्रपटाला जे आज जगाच्या इतिहासामध्ये जे स्थान आहे ते महत्त्वपूर्ण असं स्थान आहे हे सारी कृपा आहे ती दादासाहेब फाळकेंनी जे कष्ट केले चित्रपटासाठी जे आपलं आयुष्य वेचलं त्याला आहे राजा हरिश्चंद्रची फॅक्टरी हा जर हरिश्चंद्राची फॅक्टरी हा जर चित्रपट पाहिला तर आपल्या लक्षात येईल की कशा प्रकारचे त्यांनी कष्ट प्राथमिक अवस्थेत केले आणि आज आपण पाहतो आहोत की जगाच्या नकाशामध्ये आपली हिंदी चित्रपटसृष्टी आणि मराठी चित्रपटसृष्टी पोहोचली आहे दादासाहेब फाळकेंच्या स्मरणात आता 30 ऑक्टोबरला आम्ही जयंती साजरी करतो आपल्या 30 एप्रिल तर आपल्या दृष्टीने आनंदाची आणि अत्यंत सुखावं अशी गोष्ट आहे प्रसन्न करणारी गोष्ट आहे मी सर्वांच्या वतीनं मी आपले आभार मानतो की आपण मला बोलायला दिलं आपण मला बोलवलं
आम्ही आपल्या सर्वांचा पुन्हा एकदा आभारी. जय हिंद, जय महाराष्ट्र. अवॉर्ड्स विद दादासाहेब फाल्के जी. तो अब वो हमें ले बताएंगे कि इस साल हमने 9 साल से इसको ज्वाइन किया है और हम लोग मेहनत करते आ रहे हैं कि हम सोच रहे हैं कि इस अवार्ड को बहुत एक इंटरनेशनल लेवल. राजेश श्रीवास्तव फॉर द बेस्ट एक्टर, जावेद अख्तर साहब फॉर द आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन फॉर द राइटिंग फॉर द फिल्म इंडस्ट्री, कीर्ति कुल्हारी फॉर द पिंक, पीयूष मिश्रा जी फॉर द आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस for the happy birthday. There are crew has come from USA, a lady has come from USA. The lady has come from USA. Now our next function we are going to declare Miss Vibha Kapoor. She has come from USA for the women empowerment. Ada is going to declare it. 1 minute. इससे पहले कि मैं आपको हमारे शो के दूसरे हिस्से में लेकर जाऊं, आई विल रिक्वेस्ट हयामी टू जॉइन अस ऑन द डायस प्लीज. एंड हर्ष, इफ यू कुड प्लीज आल्सो कम ऑन स्टेज. पूनम, आप भी प्लीज ऊपर आ जाइए. पूजा शी जी, प्लीज लेट्स ऑल हैव बी देयर ऑन स्टेज. थैंक यू. आई प्लीज कम प्लीज. लेडीज एंड जेंटलमैन, Smile Foundation ki taraf se, there is a certificate that is being presented to Dadasaheb Phalke Excellence Awards, and I will. I'm sorry, I forgot the name because of late she came. Siami is so attractive woman. The graceful lady gave her a big hand. She's getting the award for the Mirja Debutant Award. लास्ट टाइम हमने दिया था जैकी श्रॉफ, टाइगर श्रॉफ के लड़के को, और उनको आदित्य पंचोली, सूरज पंचोली एंड आतिया शेट्टी. द सेम अवार्ड शी इज गोइंग टू गेट फॉर दिस अवार्ड 2017 एक्सलेंस अवार्ड. आई एम सॉरी. सो लेडीज एंड जेंटलमैन, सयामी इज गोइंग टू प्रेजेंट द सर्टिफिकेट हर्ष ऑन बिहाफ ऑफ स्माइल फाउंडेशन. एक जोरदार तालियां हो जाए. सयामी सिर्फ मूवी में स्टंट्स करती हैं, स्टेज पर नहीं. सो वी कैन नॉट बी सो स्केयर्ड ऑफ हर. राइट, थैंक यू सो मच एवरीवन. Vibha's production house has also been kind of working. They have been doing journalism for Army, Air Force and Navy back there. And how can, and it's amazing to have a conversation with her today. What a woman, what a lady. You know, there are no boundaries. Your ideas. Many things request.